गुड इवनिंग एवरीवन। मैं अपर्णा कौर आप सभी का अपने चैनल मौश्री हेल्थ केयर में स्वागत करती हूं। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं आयुर्वेद की एक बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि के बारे में, जिसको हजारों वर्षों से प्रयोग में लिया जा रहा है और ये आसानी से हमारे घर की किचन में उपलब्ध हो जाती है। जब हमारे आधुनिक विज्ञान का जन्म नहीं हुआ था, तब हमारे पूर्वज इस औषधि को बहुत ही भरोसे के साथ प्रयोग में लिया करते थे और बहुत सारे रोगों को ठीक किया करते थे, जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, टाइफाइड, श्वास संबंधित रोग आदि। और आज के समय में इस औषधि का महत्व जो है कई हजार गुना ज्यादा बढ़ चुका है। देखते हैं ये कौन सी औषधि है। ये है छोटी पीपल, जिसे हम पिपली लॉन्ग पेपर कहते हैं। आयुर्वेद की दृष्टि से ये उच्च कोटि की औषधि है, रसायन है, जो निरंतर हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाती है, हमारी अग्नि को बढ़ाती है, हमारे डाइजेशन को अच्छा करती है, पाचन शक्ति को बढ़ाती है, याददाश्त को कमजोर नहीं होने देती, हमारे एजिंग प्रोसेस को डिले करती है, सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार को चंद ही दिनों में आसानी से ठीक कर देती है। बुखार होने पर एवं बुखार सा अनुभव होने पर इस औषधि का सेवन अमृत के समान है। पुराने से पुराना बुखार भी कुछ ही दिनों में इसके प्रयोग से आसानी से चला जाता है। हमारे लंग्स को बल देती है, लंग्स को मजबूत करने में इस औषधि का कोई मुकाबला नहीं। हार्ट को अच्छा करती है, हिचकी के अंदर फायदा देती है, श्वास संबंधित रोगों के अंदर ये बहुत फायदा करती है। पिपली के अंदर बहुत सारे गुण होते हैं, ये बहुत से रोगों के अंदर फायदा करती है। इन शॉर्ट मैं कहना चाहूंगी, अगर एक आयुर्वेदिक कंपनी 50 दवाइयां बना रही है तो वो 40 दवाइयों में पिपली का प्रयोग करती है। समझ रहे हैं आप मेरे कहने का मतलब, कितनी महत्वपूर्ण है पिपली। चलिए उदाहरण के तौर पे हम देखते हैं। ये है सीतोपलादी, अगस्त रसायन, ब्रह्म रसायन, च्यवनप्राश, इन सभी के अंदर पिपली का प्रयोग हुआ है। अब हम देखते हैं पिपली के प्रयोग करने की विधि। सबसे पहले हम एक पिपली लेंगे, उसे कॉटन के साफ कपड़े से साफ कर देंगे। अब हम इसे खरल के अंदर डालेंगे और इसे घोटेंगे। हम इसे जब तक घोटते रहेंगे जब तक इसका फाइन पाउडर नहीं बन जाता। जितना फाइन पाउडर होगा उतना ही ये गुणों के अंदर अच्छा होगा। हमने फाइन पाउडर बना लिया है। अब इसके अंदर हम 1 चम्मच शहद को मिलाएंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे। यहां पे मैंने रॉ हनी का यूज किया है। इसका हमें प्रातःकाल सेवन करना है। दूसरे प्रयोग के लिए हम एक पिपली लेंगे, उसे 1 कप दूध के अंदर डाल देंगे, फिर दूध को धीमी आंच पर कुछ देर तक के लिए उबालेंगे, फिर गैस बंद कर देंगे। फिर जब दूध पीने लायक हो जाए तो हमें उसे छानना नहीं है, पिपली को खा लेना है, फिर दूध को पी लेना है। ये प्रयोग हम 1 से 2 महीने तक कर सकते हैं। बच्चों के अंदर प्रयोग के लिए हम चावल के बराबर पिपली का पाउडर लेंगे, फिर इसे आधा चम्मच शहद के साथ मिला देंगे, फिर बच्चों को चटा देंगे। आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए लाभप्रद रहेगा और आज हमने आयुर्वेद की एक उच्च कोटि की औषधि रसायन के बारे में जानकारी प्राप्त की है। आयुर्वेद के साथ जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।